अपने ऊपर, क्योंकि ये मेहनत का काम है। जब यूट्यूब पर आऊँ ना तो मेहनत ही करनी पड़ती है। जैसा कि ये देखो, बार बार मर रहा होता हूँ मगर मैं कोशिश नहीं छोड़ता हूँ। फिर ये चेक करो, ये वन टैप इसको लगा, फिर ये आया सामने, एक आया। हाँ एक बात है, लाइक सब्सक्राइब कर दो यार, बड़ी मेहनत लगती है एडिटिंग करने में यार। हेलो, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप जितनी बार भी मरो ना, आपको उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए अपने ऊपर, क्योंकि ये मेहनत का काम है। जब यूट्यूब पर आऊँ ना तो मेहनत ही करनी पड़ती है। जैसा कि ये देखो, बार बार मर रहा होता हूँ मगर मैं कोशिश नहीं छोड़ता हूँ। फिर ये चेक करो, ये वन टैप इसको लगा, फिर ये आया सामने, एक आया। हाँ एक बात है, लाइक सब्सक्राइब कर दो यार, बड़ी मेहनत लगती है एडिटिंग करने में यार।